ढेर सारा पैसा कमाए। 5 हेलीकॉप्टर पाकिस्तान कराची के अंदर भी ले आया। दुबई में जाने के और अमेरिका में जाने के। तो कोई आम फूड डिलीवरी सर्विस नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है साजिद हुसैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राज की बातें। क्या आपने कभी सोचा था कि पाकिस्तान में एक कंपनी ऐसी भी आ सकती है जो एक साथ 50,000 नौकरियां दे? ये कोई आम फूड डिलीवरी सर्विस नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान की मीशत में इनकलाब लाने वाला प्लेटफॉर्म है। आज का जो टॉपिक, आज की जो ये वीडियोस है आपके लिए अहम है। अगर आपको नौकरी ज़रूरत है तो ये वीडियो पूरी देखें। पाकिस्तान के अंदर अली शेखानी का नाम आपने सुना होगा, JDC जफर अब्बास का नाम सुना होगा। इन्होंने एक पाकिस्तान के अंदर एक कंपनी लॉन्च किया जिसका नाम है फूड पापा, जो कि बहुत बड़ी ब्रांड कंपनी है जिसका नाम है फूड पापा। पाकिस्तान, दुबई और अमेरिका के अंदर ये काम कर रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, इसमें फूड डिलीवरी राइडर काम करेंगे, फ्रीलांसर जॉब है। उसके बाद राइड सर्विस भी होगी इसके अंदर। राइड सर्विस आप बुक कर सकते हैं, बाइक पर कर सकते हैं, कार पर कर सकते हैं, कोई अच्छी गाड़ी पर भी कर सकते हैं। और सबसे जो अहम बात है इसमें, फूड पापा ने 5 हेलीकॉप्टर पाकिस्तान कराची के अंदर भी ले आया। पाकिस्तान में पहली बार रेस्टोरेंट भी ऑन बोर्ड होंगे, हेली सर्विस भी आ रही है। अच्छा, कि अगर कोई बड़ी कंपनी आई है पाकिस्तान में काम करना चाह रही है, उसको यहाँ से सखर जाना है, तो भाई आपको 5 हेलीकॉप्टर भी चाहिए तो इनकी राइड आपको हेलीकॉप्टर के जरिए मिलेगी। आप मोबाइल पे लिखेंगे, खाली एंटर करेंगे, हेलीकॉप्टर फारिग होगा तो अच्छा आपको पॉइंट बता देंगे। वाओ, ये आपकी एक क्लिक पर जो है ना कि हेलीकॉप्टर भी आ सकते हैं। अगर आपने अच्छी सर्विस लेनी है और आपने तेज़ सर्विस लेनी है तो हेलीकॉप्टर भी अली शेखानी साहब ने वो भी लॉन्च कर दिया है। जो 50,000 नौकरी का आपने सुना, इसमें वेंडर भी आ सकते हैं, उसके बाद राइडर आ सकते हैं, उसके बाद होम शेफ्स खाने पकाने वाले भी आ सकते हैं, और फूड पापा के हेड ऑफिस में भी जो है ना वो आपकी जॉब हो सकती है। वहाँ पर कंप्यूटर ऑपरेटर ज़रूरत होंगे, वेब डेवलपर ज़रूरत होंगे, वेब डिज़ाइनर ज़रूरत होंगे, ग्राफिक डिज़ाइनर भी ज़रूरत होंगे। सबसे अच्छी बात जो है ना, इसमें जो फूड डिलीवरी राइडर की जॉब है ये सबसे बेहतरीन है और अच्छी जॉब है। इसमें अली शेखानी साहब ने खुद कहा है कि जो हमारे पास बंदा काम करेगा उसकी जो है ना मेडिकल भी हम देंगे, उसको अच्छा पैकेज भी देंगे, उसके बाद नई बाइक भी देंगे। तो मैं तो यही कहता हूँ तमाम दोस्त जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, अगर किसी को रोज़गार चाहिए तो फूड पापा जो पाकिस्तान में लॉन्च हो चुकी है, अभी इसकी एप्लीकेशन जाएगी 18 अप्रैल को। तो आप लाजमी जो है ना इसमें ज्वाइन करें और ढेर सारा पैसा कमाएं। इसमें मज़े की बात यह है कि अगर पाकिस्तान में कोई फूड पापा राइडर काम करता है, उसने अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, तो उसको मौके मिल सकते हैं दुबई में जाने के और अमेरिका में जाने के। जी दोस्तों, फूड पापा ज्वाइन करने में आपको क्या फ़ायदा हो सकता है? अगर आप राइडर हैं, अगर आप रोज़गार की तलाश में, आपको पता है कि आप पहले कितना सैलरी ले रहे हैं। मेरे ख्याल में अगर कोई रेस्टोरेंट पे काम करता है तो 30,000 लेता है। अगर कोई राइडर है, फूड पांडा में काम करता है, बाइकिया में काम करता है, दूसरी कंपनीज में काम करता है, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा 40,000 कमा। तो मैं आपको ये कह दूं कि ये जो फूड पापा कंपनी लॉन्च हुई है सिर्फ रोज़गार के लिए लॉन्च हुई है। इसमें आपका एक अच्छा पैकेज मंथली बन सकता है, 70,000 80,000 प्लस बन सकता है। तो मैं आप तमाम दोस्तों को ये राय दूंगा कि आप दूसरी कंपनीज छोड़ के फूड पापा ज्वाइन करें। फूड पापा में मेडिकल भी है, हेल्थ इंश्योरेंस भी है, उसके बाद जो है ना बाइक भी दे रहे हैं, उसके बाद जो है ना आपको आगे जाने के मौके भी दे सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक ब्रांड कंपनी है। अली शेखानी साहब पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान के फर्जंद हैं, तो हमारा भी हक बनता है ये कंपनी ज्वाइन करें और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएं और इसको सपोर्ट करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप नौकरी चाहते हैं तो फूड पापा की वेबसाइट पे जाएं, अपने रजिस्ट्रेशन करवाएं, और उसके बाद अगर आप एक होम शेफ़ हैं तो अपना खाना ऑनलाइन जाके दर्ज करवाएं। उसके बाद अगर आप एक अच्छी सर्विस हासिल करना चाहते हैं तो आपकी एक क्लिक पर हेलीकॉप्टर भी दस्तयाब है। जो हमारे दोस्त हैं कराची के अंदर, बहुत बड़ी हस्तियां हैं, अगर वो हैदराबाद, लाहौर, इस्लामाबाद जाना चाहते हैं तो फूड पापा ने हेलीकॉप्टर उनके लिए भी लॉन्च किया है। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़रूर हमारे यूट्यूब चैनल राज की बातें को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो और नए टॉपिक के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़।